दोस्तों ऐसा कैसे हो सकता है? तरबूज को इस डब्बे में डालने से बड़ा हो जाता है। ये बंदा मार्केट से इस डब्बे को मंगवा लेता है और डब्बे को निकाल लेता है। फिर इस बंदे को सच में विश्वास नहीं होता और इसके पापा कहते हैं, अगर ये तूने कर दिया बार तो मान जाऊंगा, तू मेरा लाडला बेटा है। और बंदा ठान लेता है, मैं अपने पापा को ये करके दिखाऊंगा, और अपने बगीचे के सारे फल को इस जादुई डब्बे के अंदर डालने लगता है, जिसमें आम और कई प्रकार के फल होते हैं। क्या दोस्तों सच में फल बड़े होंगे? दोस्तों अपने पापा के लिए वीडियो को एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब तो बनता है। अरे बाप रे, फल को बड़ा करके ही मानेगा। दोस्तों कुछ देर बाद सच में फल बड़ा हो जाता है।